नमस्कार। हिमाचल एग्ज़ाम हब में आपका स्वागत है। आज दिनांक 4 नवंबर 2022 और हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर कंडक्ट करवा रहा है क्लर्क सेक्रेटरीट, जिसका पोस्ट कोड है 962 का टाइपिंग टेस्ट। तो आज चौथा दिन था टाइपिंग टेस्ट का। तो अगर हम बात करें टाइपिंग स्पीड की, तो 30 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड मांगी गई थी क्लर्क सेक्रेटरीट में, और 1500 स्ट्रोक्स आपको लगाने हैं क्वालिफाई करने के लिए टाइपिंग टेस्ट। और 5% गलतियाँ माफ़ हैं इस टेस्ट में इसका। तो अगर हम बात करें पैराग्राफ की, तो पैराग्राफ इतना टफ नहीं था, थोड़ा इजी था पैराग्राफ आज का, क्योंकि इसमें कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा कम थे पहले के कंपैरिजन में जो पहले टेस्ट आए थे। तो ये आप चेक कर सकते हैं पैराग्राफ, इसका डिफ़िकल्टी लेवल चेक कर सकते हैं एक दो लाइनों को छोड़ के। वैसे ठीक ही थी लाइनें इसकी, ज़्यादा टफ पैराग्राफ नहीं था ये सारा। ये आप चेक कर लें, जो भी आने वाले कैंडिडेट हैं आगे वो देख लें इस पैराग्राफ को और अपनी तैयारी उस हिसाब से कर लें, उसी हिसाब से प्रिपेयर हो जाएं टाइपिंग टेस्ट के लिए। और इस जो ये पैराग्राफ है, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। हिमाचल एग्ज़ाम हब के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है मेरा, और वहीं पे आपको पीडीएफ मिलेगी। जैसे कोई भी पेपर होता है एचपीएसएससी हमीरपुर का, तो वहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगी प्रत्येक पेपर की। तो ये आप ज्वाइन कर लें, और टेलीग्राम मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप का, वहाँ से भी आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये आप चेक कर लें पैराग्राफ, ये पैराग्राफ है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। एचपीएसएससी हमीरपुर जो भी पेपर कंडक्ट करवाता है वो सारे मैं डिस्कस करता हूँ यूट्यूब चैनल पे, और टेलीग्राम पे मैं पीडीएफ फाइल डाल देता हूँ उसकी। तो ये था पैराग्राफ आज का। ग्रुप 1 और ग्रुप 2 का पैराग्राफ था ये लिखा हुआ है ग्रुप 1 एंड ग्रुप 2। इसके बाद ग्रुप 3 और ग्रुप 4 का पैराग्राफ अलग होगा, तो वो भी मैं थोड़ी देर में डाल दूंगा। धन्यवाद।